હા ઓકે, કાળું નાગા છે એની કેન્સલ છે, આ વર્ષથી કેન્સલ કરી નાખ્યું છે, ઓનલી કાળું ભાઈ ભાઈ નહીં. આ મેચમાં સ્પેશિયલ અમારે દીપેનભાઈએ રમાડ્યો છે કાળુને, સ્પેશિયલ રિક્વેસ્ટ થયો ભાઈ, ગુજરાતથી સીએમ નો ફોન આવ્યો કાળુભાઈ માટે કે કાળુને રમાડો, નકર તમે ટુર્નામેન્ટ પૂરી નહીં થાય કે વિઘન આવશે. અશોક પાટણા આવી ગયા છે, હવે પાટણા ગામનો ગૌરવ રેની નો બારમો ખેલાડી અહીં આવે. દીપેનભાઈ એક મોકલી દો નવરો આદમી ને, સ્ટાર વાળા બધા જમી લે ભાઈ, સરસ મજાની દાળ પૂરી અમારે અહીંયા બનાવી છે હરેશભાઈ. ઓકે મેચ સ્ટાર્ટ, ચિરાગ ભાણો પહેલી ગેંદબાજી લેકર સ્ટ્રાઇક પે હે. ઉર્વેશ ઠુમર ઓર રાકેશ પહેલી ગેંદ લેકર ચિરાગ ભાણો, બહુ હી અચ્છી ગેંદ યહાં પર ચિરાગ ભાણા કી. રેની ઇલેવન ને ટોસ જીત કર પહેલે ફિલ્ડિંગ કરને કા ફેસલા કિયા હૈ ચિરાગ ભાણા, જો કે ઇસકા લકી નંબર હૈ ક્રિશ ગેલ કે તરફ સે 33, યાને કે ટીપ. બહુ હી અચ્છા શોટ, 4 રન મિલેંગે યહાં પર ચિરાગ ભાણા. પાંચ રન થયા, બહુ હી અચ્છી ગેંદ યહાં પર ચિરાગ ભાણે કી. હા હાથ દિખાઓ ભાઈ, સ્કોરર હાથ દિખાના અમ્પાયર કો. બહુ હી અચ્છી ગેંદબાજી કરતે હોય એક બાર ફિર ચિરાગ ભાણા, હલકે હલકે કદમ છે, ગેંદ કરકે ફૂલ ટોસ ગેંદ ઓર યહાં પર ખેલ દિયા ગેંદ મીડિયો કટ બાઉન્ડ્રી કે ઓર, મુકુંદ મોજૂદ ફિલ્ડ કરતે થ્રો કરતે એક રન લેને સે નહીં રોક પાએ દોનો બલ્લેબાજો કો. બહુ હી અચ્છી ફિલ્ડિંગ કા પ્રદર્શન યહાં પર મુકુંદ કે દ્વારા, એને એક રન કે સાથ કોર્સ ધીરે ધીરે આગે બઢતા હોય, 6 રન જબકે પહેલા ઓવર પ્રગતિ પર હૈ. બહુ હી અચ્છા મુકાબલા રેની વર્સિસ વિઠાણી 11, કાફી તેજ હવા ચાલ રહી હૈ ગ્રાઉન્ડ મેં, એસવીપી ભી શ્રી એસવીપીએલ સીઝન 11માં આવેલા તમામ. ઓર યહાં પર રાકેશ ને ખેલ દિયા હૈ ગેંદ ફાઇન લેગ બાઉન્ડ્રી કે ઓર, સીધી ગેંદ જૈસે બલ્લે સે નીકળી, 4 રન કા નામ લખા હુઆ થા, 4 રનો કે સાથ સ્કોર આગે બઢતા હુઆ 10 રન. બહુત હી અચ્છા શોટ યહાં પર રાકેશ કે દ્વારા, બહુત હી અચ્છે બલ્લેબાજ હૈ રાકેશ, જો કે આઇકોન પ્લેયર ભી હૈ વિઠાણી 11 કે, દોનો સલામી બલ્લેબાજ દોનો આઇકોન હૈ. દિનેશ ભાઈ નું પણ હાર્દિક સ્વાગત, જે સિંગલ કટના બેતાદ બાદશાહ છે, જેઓ એટલા બધો માલ વેચ્યો છે જેની કોઈ ગણતરી જ ન થાય, દિનેશભાઈ નું હાર્દિક સ્વાગત. વિઠાણી 11ના ઓનર રાજુભાઈ અને કિશોરભાઈ વિઠાણીનું પણ હું સહેદિલથી સ્વાગત કરું છું. ત્યાર પછી વિપુલ ડાયમંડના ઓનર માનનીય વિપુલભાઈનું પણ હું હાર્દિક સ્વાગત કરું છું, તેમજ જય વીરુના ઓનર શ્રી ઉમેશભાઈ માલદારનું પણ હું હાર્દિક શબ્દોથી હાર્દિક સ્વાગત કરું છું. રેનીઓના ઓનર શ્રી દીપેનભાઈ મીઠાપરનું પણ હું શબ્દોથી સ્વાગત કરું છું, તેમજ મિત 11ના ઓનર શ્રી વિનુભાઈ રોઈશાળાનું પણ હું હાર્દિક સ્વાગત કરું છું, તમામ સ્ટાર 11ના કલ્પેશભાઈનું પણ હાર્દિક સ્વાગત. જે ટીમે આ ટુર્નામેન્ટમાં ભાગ લીધો છે તે તમામ ટીમના ઓનરનું હું શબ્દોથી સ્વાગત કરીશ. કાંઈ ન ઘટે તો જિંદગી ઘટે એવા બોલર આવ્યા છે તુષાર ગોયાણી. ઓર યહાં પર પહેલી ગેંદ પર 6 રન, રાકેશ કે બલ્લે સે નિકલતા હુઆ હે 6 રન, એક હાથ સે કેચ કિયા યહાં પર પરાગ બોરડ ને. અરે ભાઈ બહાર થી કેચ કર્યો, બહુ અચ્છા શોટ રાકેશ કે બલ્લે સે નિકલતા હુઆ, લકી નંબર 1 હૈ તુષાર ધોળા, ધોળા ગામનું ગૌરવ. પાટણની આ બાજુ ટીમ બી ની જમીન ને પાટણ ઓલી બાજુ ધોળાની જમીન.
बहुत ही अच्छे बॉलर है तुषार धौड़ा, अगली गेंद करेंगे उरुवेश को, और शॉर्ट गेंद थी, वो भी गेंद सीमा रेखा का बाहर 6 रनों के लिए। बहुत ही बेहतरीन शुरुआत यहाँ पर विठानी 11 के दोनों बल्लेबाजों के, धुआधार बल्लेबाजी देखने को मिल रही है यहाँ पर उर्वेश और राकेश। बहुत ही अच्छे दोनों सलामी बल्लेबाज है। एसवीपीएल सीजन 11 नो पहलो दिवस, पहला दिवस नो आज आ 7मो राउंड रेनी अने विठाणी वर्सिस खेलाई जाए, एमा 24 रन थई गया से, बीजी ओवर चाले से, और एक बार फिर खेल दिया, कोई खिलाड़ी मौजूद नहीं। बॉल बैक ड्राइव शॉट, गेंद सीमा रेखा के बाहर 4 रन, फील्डर बन गए दर्शक, गेंद सीमा रेखा के बाहर 4 रन, 4 रनों के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ 28 रन। काफी अच्छी शुरुआत यहां पर मानी जाएगी ये ठाणे के दोनों सलामी बल्लेबाजों की। और एक बार फिर अच्छी गेंद यहां पर उर्वेश ठुमर ने वहीं पर दबा दिया, 1 रन, 1 रन के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ 29 रन। दूसरा ओवर प्रगति पर, दूसरे ओवर की आखिरी गेंद लेकर तुषार धौड़ा यहां पर, उर्वेश ठुमर जो 6 गेंद खेलकर 6 गेंदों में 16 रन बनाकर खेल रहे हैं, 5 गेंदों में राकेश भाई, और इस गेंद पर गेंद सीमा रेखा के बाहर 6 रन के लिए, बेहतरीन शॉट यहां पर राकेश के द्वारा 6 रनों के साथ। जैसे ही बल्ले से गेंद निकली 6 रन का नाम लिखा हुआ था, फील्डर बन गए दर्शक, गेंद सीमा रेखा के बाहर 6 रन। इन 6 रनों के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ 35 रन। भाई भाई यहाँ बॉल जेगी हुई गोजियो भाई, हाँ थोड़ा, हाँ ये नवा है। चिराग भाणा अपनी खुद का दूसरा और टीम की ओर से 3रा ओवर लेकर, उसका लक्की नंबर है 333, मेवासा गाम नो आवतनी नाम से चिराग, अने एनु नाम से उज एनु काम छे, स्ट्राइक पासे उर्वेश ठुमार, और एक अच्छी गेंद यहां पर वही पर दबा दिया, और खिलाड़ी राजू मौजूद फील्ड करते थ्रो करते, 1 रन लेने से नहीं रोक पाए दोनों बल्लेबाजों को, 1 रन के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ 36 रन। मनोज मिश्रा जी से मैं गुजारिश करूंगा कि कमेंट्री बॉक्स में आए, जिसकी कमेंट्री सुनने के लिए यहाँ पर 180 कंट्री में लाइव कमेंट्री जो है से, लाइव कमेंट्री में जैमनु मनोज मिश्रा जी मेरे साथ ही कमेंटेटर है, जो बहुत ही अच्छे कमेंटेटर है इस दुन, और यहां पर खेल दिया है गेंद, उर्वेश ठुमर ने गेंद सीमा रेखा के बाहर 6 रनों के लिए, कैसे ही बल्ले से निकली, 6 रन का नाम लिखा हुआ था। उर्वेश ठुमर जो इन बल्लेबाजों से है जो पता हिलने से पहले पेड़ को काट डालते हैं, ऐसे ही गेंद को काटा और गेंद को सीमा रेखा के बाहर भेज दिया, 6 रनों के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ 43 रन। जबकि 3रा ओवर प्रगति पर है, थोड़े महंगे साबित होते हुए चिराग मेवासा, सूरत के कोई ऐसा ग्राउंड नहीं है जहां पर चिराग मेवासा ने अपनी बल्लेबाजी और बॉलिंग का प्रदर्शन नहीं किया होगा। बहुत ही अच्छी गेंद, पैरों में गेंद डाली, खड़े खड़े गेंद करते हैं चिराग भाणा, काफी अलग अंदाज से बॉलर है, कोई जितनी एनर्जी बाढ़ता नहीं थी, उबा उबा दड़ो नाखी दे से, उर्वेश ठुमर 9 गेंदों में 24 रन बनाकर खेल रहे हैं, और एक बार फिर खेल दिया यहाँ पर राकेश ने, और गेंद सीमा रेखा के बाहर 4 रनों के लिए। बहुत ही बेहतरीन यहाँ पर बल्लेबाजी का प्रदर्शन देखने को मिल रहा है उर्वेश और राकेश, धुआधार बल्लेबाज। 3रा ओवर प्रगति पर है, 3रे ओवर की आखिरी गेंद, 48 रन बन गए, कोई विकेट नहीं गवाए यहाँ पर विठ्ठाणी 11 के दोनों बल्लेबाजों ने। एक बार फिर चिराग भाणा गेंद करेंगे राकेश को, और राकेश ने एक बार खेल दिया, यहाँ पर राजू मौजूद फील्ड करते थ्रो करते, कोई रन नहीं, बहुत ही अच्छी फील्डिंग, ओवर की भी समाप्ति, कुल मिलाकर 3 ओवर का खेल समाप्त, 49 रन, 9 की बोल दिख रहा है इसमें, सॉरी 49 नहीं है, 48 रन है, लास्ट बॉल डॉट गया,
तीन ओवर की समाप्ति पर 48 रन करी और 16 की औसत से खेलते हुए। और मनोज मिश्रा जी से मैं गुजारिश करूंगा कि आगे के हाल कमेंट्री में वो देंगे। बहुत ही अच्छे हमारे कमेंटेटर है, बॉम्बे में नहीं पर पूरा इंडिया में, जिसका नाम है, जिसकी आवाज सुनने के लिए सब बेताब है। आइए मनोज मिश्रा जी। बहुत बहुत धन्यवाद है जनक भाई, बहुत मजा आया, हम भी सुन ही रहे थे आपको बहुत मजा आ रहा था आपकी कमेंट्री सुन के। पिठानी वॉरियर्स और रेनी इंपेक्स के बीच का ये मुकाबला चलता हुआ। अच्छा मुकाबला यहां पे चलता हुआ। 50 रन बन चुके हैं 3.3 ओवर के बाद विठानी वॉरियर्स के, और यहां पे सफलता मिलती हुई ड्रिंक्स वाली मैदान में जाए। इसी बीच में देखिए अंपायर ने यही इशारा किया शायद से। अब जा रहे हैं पंकज धमेलिया बल्लेबाजी करने के लिए। विठानी की टीम को जो शुरुआत की आवश्यकता थी वो शुरुआत मिल चुकी है विठानी वॉरियर्स को। एक अच्छी पार्टनरशिप यहां पे अब जाके ब्रेक होती हुई टूटी। 50 रन की पार्टनरशिप टूटी है 3.4 ओवर में 50/1, और बहुत अच्छी बैटिंग करके वापस इस समय आ रहे हैं बैट्समैन। समय का ध्यान थोड़ा दिया जाए और पंकज जिस समय मैदान में आ चुके हैं उर्वेश आउट होकर के वापस आते हुए, उर्वेश का स्थान अब लेने के लिए पंकज धमेलिया स्ट्राइकर एंड पे जाएंगे और देखना है किस प्रकार से बल्लेबाजी करते हैं। सफलता लेने के बाद गेंदबाज यहां पे लालू काफी खुश नजर आ रहे हैं। टॉस जीता था इस सातवें मुकाबले में रेनी इंपेक्स के कैप्टन ने, गेंदबाजी करने का फैसला। विठानी वॉरियर्स की टीम को बल्लेबाजी करने का आमंत्रण। चौथा ओवर चल रहा है, चौथे ओवर की पांचवी गेंद लेकर के तैयार है इस समय बॉलर लालू। लालू के सामने लेफ्ट हैंडेड बल्लेबाज के सामने लेफ्ट हैंडेड गेंदबाजी है, यानी कि पंकज के सामने लालू ही गेंदबाजी कर रहे हैं। और पहली गेंद सीधे बल्ले से खेला एक रन लेते हुए। अब धीरे धीरे धूप कम होती हुई, अभी थोड़ा मुझे लग रहा है आधे घंटे और धूप है, उसके बाद धूप जैसे कम होगी फिर बहुत मजा आने वाला इस ग्राउंड पे। ठंडी ठंडी हवा अब धीरे धीरे शुरू हो चुकी है। अभी भी दर्शकों की संख्या देखिए लगातार बढ़ रही है। कुछ लोग शाम के समय में जब यहाँ पर घूमने के लिए आएंगे, वॉकिंग करने के लिए आएंगे, तो भी मैच का लुत्फ लोग उठाते हैं। और ये ग्राउंड अपने आप में बहुत बड़ा एक नाम रखता है अपना इस पूरे मेरा रोड की अगर बात किया जाए। चार ओवर की समाप्ति के बाद विठानी वॉरियर्स 51/51। चार ओवर की समाप्ति के बाद 51/1 विठानी वॉरियर्स। और विठानी वॉरियर्स की बात किया जाए तो टीम के ओनर किशोर भाई विठानी काफी खुश होंगे। इस बार पारुल डायमंड से हैं आप, और रेनी इंपेक्स के ओनर दीपेन भाई धमेलिया वो भी काफी खुश होंगे। उनकी टीम भी अच्छा प्रदर्शन कर रही है। रेनी इंपेक्स के खुश तो जितने भी टीम ओनर हैं वो ही हैं खुश, सभी ऑर्गेनाइजर हैं खुश, चाहे यहाँ पे बात किया जाए दिनकर जी की, दिनकर जी हैं। और दिनकर अगर खुश ना हो तो दिन होगा ही नहीं, फिर खुशी कौन मनाएगा। और अब इस समय पांचवें ओवर की शुरुआत होने जा रही है और बॉलिंग की जिम्मेदारी लेकर के आ रहे हैं पवेले नेंडे की तरफ से। अभी गेंदबाजी में जो परिवर्तन होना है वो दिख रहा है कि कौन गेंदबाजी करने के लिए आ रहा है, हम यहां से देखना चाहेंगे। हिरेन हिरेन आए हैं गेंदबाजी करने के लिए, और हिरेन के सामने वीरेन, वो
बीरेन आए हैं गेंदबाजी करने के लिए और बीरेन के सामने लेफ्टी बैट्समैन पंकज दामेलिया। एक स्लिप, एक पॉइंट, डीप कवर, नो बॉल का इधर इशारा आता हुआ अंपायर का, फील्ड रिस्ट्रिक्शन में पकड़ा और वाइड का इशारा आता हुआ अंपायर का, नो नो का, माफी चाहूंगा, नो का, नो का इशारा फील्ड रिस्ट्रिक्शन में पकड़ा। अब अंपायर से थोड़ी सी चर्चा, उस चर्चा को आप करें संक्षिप्त क्योंकि समय बहुत कम है। सातवां मैच चल रहा है, यानी कि जितने मैच अभी हुए हैं उतना ही मैच खेला जाना बाकी है और एक मैच को बहुत ज्यादा समय लग रहा है। इस बीच ऊंचा हवा में खेला गया शॉट, हवा का दबाव जरूर है लेकिन बिल्कुल लॉन्ग ऑन बाउंड्री की तरफ गेंद जाती हुई, और हवा का दबाव ही एक ऐसा है कि गेंद जहां जाना चाहती थी वहां नहीं पहुंच रही है। 53 पे 1, 4.1 ओवर के बाद हाँ 53 पे 1 और अब दूसरी गेंद इस ओवर के लेकर के बॉलर तैयार है। इस बार सीधे बल्ले से बैट्समैन ने खेला, डॉट गेंद यहां पर होती हुई, बॉलिंग की जिम्मेदारी वीरेन निभा रहे हैं। सामने है इस समय राकेश, वीरेन की अगली गेंद राकेश के लिए, बल्ले पे ठीक प्रकाश से गेंद आई नहीं है लेकिन वापस देखे बल्ले पे लगने के बाद कितनी घूम रही है, रन जरूर यहां पर मिल जाएगा। मैच का लुत्फ उठाते हुए सभी खिलाड़ी, सभी दर्शक, जितने भी सपोर्टर हैं, ऑर्गेनाइजर हैं, जितने भी टीम ओनर हैं, सभी लोग मैच का आनंद लेते हुए पटेल समाज द्वारा आयोजित SBPL सीजन 11 का मुकाबला, और बिल्कुल लौह पुरुष की यादों में समर्पित है, सरदार वल्लभ भाई पटेल को यह समर्पित है, उन्हीं के वंशज इस मुकाबले को आयोजित यहां पर किए हैं और हमारे लिए बहुत खुशी की बात होती है कि उनके विरासत को, उनकी परंपरा को जीवंत रखने वाले उनके वंशज भले क्रिकेट के माध्यम से लेकिन सबको जोड़ने का काम कर रहे हैं। इस बार स्क्वायर लेग के क्षेत्र में गेंद को खेला, यहां पे सिंगल मिला, दूसरे रन के लिए पंकज जाना चाहते थे, पंकज जाना चाहते थे लेकिन मना किया वहां पर राकेश ने, और उसके बाद पंकज भी खुद कहे हाँ सही किया आपने, सही मना किया मुझे, क्योंकि मेरा आपका मिलन संभव है नहीं, मिलन कमल और सूरज का होता है, पंकज का मतलब कमल ही होता है लेकिन ये राकेश है, चांद है। इस बार अच्छा स्विप करने की कोशिश, गेंद गई फाइनल के क्षेत्र में, सिंगल मिल जाएगा। जो एक पार्टनरशिप 50 के ऊपर की मिली है उसको पंकज को भुनाना पड़ेगा अगर अपने इस मुकाबले में चाहते हैं बड़ा लक्ष्य सामने वाली टीम के खिलाफ रखें, इस मैच को जीत करके, जीत के साथ आगे बढ़ने की कोशिश करें तो उन्हें खेलना पड़ेगा अंत तक। यहां पे देखिए बिल्कुल रन आउट करने की कोशिश, थोड़ा सा बाहर निकले थे, स्टंप आउट कह लीजिए, रन आउट कह लीजिए। अब 5 ओवर की समाप्ति के बाद 56 पे 1 और इस ओवर से कितने रन आए, 5 रन आए मात्र। पांच ओवर की समाप्ति के बाद 56। बॉलिंग में अब इस समय लालू, लालू की गेंद को बिल्कुल चालू अंदाज में खेला है कवच के क्षेत्र में, अच्छा शॉट, अच्छा कनेक्शन, फील्डर उस ओर है लेकिन दर्शक बन के रह जाएंगे, गेंद सीमा रेखा के पार जाती हुई 4 रन के लिए।
अच्छी बल्लेबाजी और पंकज को अगर इस मैच में एक अच्छा लक्ष्य अपने विपक्षी टीम के सामने देना है, खुद कैप्टन है तो अंत तक खेलना पड़ेगा, क्योंकि ये छठा ओवर चल रहा है अभी, छठे ओवर की दो गेंद हुई है, बीच बीच में बड़े शॉट बड़े शॉट के बाद एकाक सिंगल भी लें तो भी अच्छा है, अपने विकेट की कीमत को समझे, थोड़ा सा संभल करके रुक करके बल्लेबाजी करने की जरूरत, लेकिन उनकी विपक्षी टीम यानी कि रेनी इंपैक्ट्स हमेशा कोशिश करनी चाहिए कि कहीं ना कहीं इधर वाइड का इशारा था अंपायर का, रेनी इंपैक्ट्स की टीम को कोशिश करनी चाहिए कि इस बल्लेबाज को जितने जल्दी आप भेजेंगे आपकी टीम के लिए उतना ही हितकर होगा, उतना ही फायदा होगा। लेकिन इस बार बहुत अच्छी गेंद बिल्कुल ऑफ स्टंप पर, यह फुल रेंथ की गेंद थी और खूबसूरत बल्ले का फेस खोला, गेंद को खेल दिया कवर्स के क्षेत्र में, गेंद जाती हुई चार रन के लिए, बेहतरीन बल्लेबाजी, अच्छी टाइमिंग, अच्छा फुटवर्क, गेंद सीमा रेखा के बाहर चार रन के लिए, पंकज धमेलिया बिल्कुल गेंद के साथ कर रहे हैं अटखेलिया, कलात्मक बल्लेबाजी, केवल पंच किया था, खेल दिया था चार रन के लिए, गेंद को दिशा दे दिया था, ताकत नहीं नजाकत वहां पर देखने को मिली, इस बार ये ताकत और नजाकत दोनों का समावेश देखने को मिला है, गेंद को इस बार लेके ठीक ऊपर से खेला था, फुल टॉस गेंद थी, लेग स्टंप पर भटक रही थी, गजब का प्ले किया इसको और छह रन के लिए, खूबसूरत बल्लेबाजी। इस टाइम स्ट्रोक है लेकिन सुरक्षित है, फील्डर वहां पर पहुंचने की कोशिश कर रहे थे, बहुत अच्छी ट्राई वहां पे, बहुत अच्छी कोशिश, फील्डर के लिए तालियां, 15-20 कदम भागना, मुकुंद थे वहां पर, बहुत अच्छी कोशिश की है लेकिन कैच में कन्वर्ट नहीं कर पाए। फिलहाल 6 ओवर की समाप्ति के बाद स्कोर 74-74, एक विकेट के नुकसान पे, एक रन शॉट है तो 73-73, एक रन शॉट है, यस। गेंदबाज जल्दी जल्दी आए, जल्दी जल्दी आप गेंद रिलीज करें, समय अपने पास नहीं है, बाकी सब कुछ है। क्या गजब की फील्डिंग वहां पे, बहुत अच्छी फील्डिंग, नाम अरुण, वाह बहुत अच्छी फील्डिंग। अरुण का मतलब क्या होता है, एक वरुण दूसरा अरुण, वरुण यानी कि जो जल में देवता रहते हैं उन्हें वरुण कहा जाता है, और सूर्योदय जब होता है जो लाल लाल किरणें लालिमा दिखती है उसे अरुण कहा जाता है, ये अरुण है। हाँ यस, और इस बार गेंद को घूम करके खेला है डी मिड विकेट के क्षेत्र में, कुछ देर हवा के रास्ते कुछ देर जमी के रास्ते, गेंद कई सीमा रखा के बाहर चार रन आता हुआ, बेहतरीन चौका, अच्छी टाइमिंग। स्कोरर यहां पे बताते हुए यस, अरुणाचल प्रदेश, सच पूछिए तो नाम क्यों पड़ा, लेकिन इस गेंद के बाद बताऊंगा मैं, ये गेंद भी डी बैकवर्ड स्क्वायर लेके क्षेत्र में गेंद को खेला, इस बार चार रन के लिए, एक और बेहतरीन चौका, अरुणाचल प्रदेश यानी कि अरुण का जो आंचल है, पहली किरण लगभग 4:30 बजे पड़ जाती है, सूर्योदय सबसे पहले इस भारतवर्ष में वहीं पर होता है। यस बहुत अच्छी जानकारी देते हुए, लेकिन यहां पर देखिए मिथिल थ्रो करने के चक्कर में स्लिप कर गए और कह रहे हैं, दिखा रहे हैं कि पापा अगर आप देख रहे हो तो देखिए मैं बड़ा हो गया, मेरे पांव फिसल रहे हैं, ज्यादा ना फिसले इसके पहले मुझे रोक लो, वो मम्मी मम्मी वो डैडी डैडी हो जाओ रेडी जिससे मेरी शादी होगी, वो लड़की आज मैंने ढूंढ ली है, ये बात है मिथिल। इस बार हवा में खेला गया शॉट, गेंद के पीछे फील्डर भागते हुए और गेंद बाउंड्री की तरफ भागती हुई, रनिंग बिटवीन द विकेट बहुत शानदार है, बहुत जानदार है। यस क्या गजब के हमारे साथ स्कोरिंग की जिम्मेदारी निभाते हुए, और बीच बीच में तड़का लग रहा है डीजे का,
यानी कि सत्यम मिश्र है, डीजे ऑपरेट कर रहे हैं, मजा आ रहा है। हमारे ही गांव वाले, हमारे ही जिले वाले, जौनपुर जिले वाले। यार इस बीच देखे फिर गेंद को उठाकर खेला है, डीप बैकवर्ड स्क्वायर लेग के ठीक ऊपर से छह रन का इशारा। कितना भी बेहतरीन क्यों ना हो, गाना बिना साज के और आरजे रजनीश बिना माज के मजा नहीं आता। एक और शिक्ष आता हुआ यहाँ पे, पचासा पूरा हुआ, 50 राकेश की पूरी हुई, 50 रन बना करके खेल रहे राकेश। के समाप्ति के बाद 97 सत्यम थोड़ा सा कम, 7 ओवर की समाप्ति के बाद 97 पचासा पूरा हुआ राकेश का। राकेश एक बल्ला एक बार दिखा दे भाई, सभी लोग कर रहे हैं हल्ला, राकेश दिखा दे बल्ला। हमारे कैमरा मैन देखिए क्या खूबसूरत तस्वीरों को कैद कर रहे हैं, एक कैमरा मैन ने तो खाली है वहां पर कसम, और नाम है उनका शुभम। इस बार फिर गेंद को खेला है, गेंद जा रही डीप स्क्वायर लेग के क्षेत्र में, फील्डर पहले बाएं दौड़े फिर दाएं दौड़े, गेंद उनके ऊपर से दौड़ी सीमा रेखा के बाहर 4 रन के लिए। कैमरा मैन है शुभम और एक कैमरा मैन है वहां पे, देखिए बल्लेबाजी करते हुए अपना पूरा पचासा किया है। बल्लेबाज का नाम राकेश लेकिन हमारे कैमरामैन है दिनेश, और एक जो मस्ती कर रहा है। और इस बीच क्या खूबसूरत गेंद, क्लीन बोल्ड कर दिया, पंकज सामेलिया का विकेट लिया, गजब की गेंदबाजी, तरकश से जो तीर निकला वो लाजवाब था। गेंदबाज का नाम भावेश, भावेश खोकर, क्या बात है, भावेश खोकर। इस विकेट पे जितने भी चाहने वाले थे बिठानी वॉरियर्स के, उनका दिल कर रहा था धक धक। और हमारे कैमरामैन है दीपक, हाँ बिल्कुल, और जब ये कैमरामैन भी दिखते हैं ना तो दीपक दिख रहे हैं क्या इस समय, बिल्कुल धूप में है, उनको दिखाने का मतलब फेयर एंड लवली पहले उनको देना पड़ेगा, नहीं तो एकदम काले नजर आएंगे और कहेंगे शादी हुई ना दीपक की, तब कोई दिक्कत नहीं, नहीं तो कोई देखता तो कहता इतने काले हैं, लेकिन फिर गाना बजाना पड़ता सत्यम डीजे से, काले हैं तो क्या दिल वाले हैं। एक सौ एक हुआ स्कोर, 101। इस पर पटकी हुई गेंद, गेंद को खेला फाइनल के क्षेत्र में, फील्डर वहां पे थे, हाथ से गेंद छिटक गई, थ्रो भी उनका एक अलग अंदाज में है, युवा है जोश में है, कहीं पे निगाहें कहीं पे निशाना, तो यही होगा हस्र, यही होगा फसाना, दिल कहीं और निगाहें कहीं और है। क्रिस वहां पर, नाम क्रिस है लेकिन उड़ नहीं पाए, गेंदबाजी अभी तक बहुत अच्छी हुई है इस ओवर में। इस बार भी गेंद को पॉइंट के ऊपर, वाह बढ़िया प्रकट, वन बाउंस के बाद गेंद सीमा रेखा के बाहर 4 रन के लिए। बिटानी वॉरियर्स तो इस समय जुम्मा चुम्मा सब करते हुए 106 रन बना चुकी है।
दो गेंद अभी आनी शेष है, 106 रन स्कोरबोर्ड पे लग चुका है। शॉट अच्छा है, डी बैकवर्ड स्क्वायर लेके छत में जाते हुए फील्डर प्रयास करते रह गए, सीमा रखा के बाहर जाती हुई एक और बेहतरीन चौका आता हुआ, 4 रन। तुमने कभी किसी से प्यार किया? किया। कभी किसी को दिल दिया? देखिए प्यार के नाम पे छोटा छोटा बच्चा भी कितने तेजी से दौड़ते हुए आ रहे हैं, कितने तेजी से आ रहे हैं। हाँ हमने भी प्यार किया है, हाँ मम्मी पापा से ना, सही है। इस बीच गेंद को खेला और बड़ा शॉट, यहाँ पे 6 रन आता हुआ, 6 रन के साथ स्कोर 116, लक्ष्य 117 का। कायदेसर पेनल्टी लागसे एमां कोई शंकानो स्थान नथी, आपणे ऑलरेडी 2.5 कलाक लेट चालीए छीए, ओके 3 कलाक लेट चालीए छीए, बेट्समेन आउट थाय ने तो पछी नेक्स्ट बेट्समेन जने आरामथी चालतो जशे ने तो 5 रननी पेनल्टी आपशुं, थोड़ी उतावळ राखवी पड़शे बधाने।
नेक्स्ट मैच के लिए एप्पल जेम्स और श्रेया जेम्स के कैप्टन आ जाए टॉस के लिए। एप्पल जेम्स और श्रेया जेम्स के कैप्टन आ जाए टॉस के लिए। एप्पल जेम्स और श्रेया जेम्स के कैप्टन नेक्स्ट मैच के टॉस के लिए आ जाए। मैच जल्द से जल्द शुरू किया जाए। यस, हमारे अंपायर तो वही कह रहे हैं, देरी है, बैट्समैन अपने पोजीशन पे जाए, फील्डर फील्ड प्लेस कर ले। अब देखना है यहां पे विपिन भाई नारी, आपका बहुत बहुत स्वागत, बहुत बहुत अभिनंदन। उर्विश पहले ओवर में गेंदबाजी करने के लिए आ रहे हैं इसमें विठानी वारियर्स की तरफ से। एक बार फिर से विठानी वारियर्स के टीम ओनर को यानी कि पारुल डायमंड के किशोर भाई विठानी को बहुत बहुत बधाई शुभकामना। बहुत अच्छा आपकी टीम ने बल्लेबाजी किया है, उम्मीद करता हूं गेंदबाजी भी अच्छी होगी। और रेनी इंपेक्स की अगर बात करें तो रेनी इंपेक्स के ओनर दीपेन भाई दमेलिया आपका भी बहुत बहुत अभिनंदन। लेकिन अब यहां पर गेंदबाजी करने के लिए बिल्कुल तैयार होते हुए उर्विश तुमार सामने है चिराग मेवासा। चिराग मेवासा कैसे सामना करेंगे, साथ में उनके जस्टिन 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 चकलासिया और चिराग मेवासा की जोड़ी। चिराग मेवासा सामना करने के लिए तैयार और गेंदबाजी उर्विश तोमर। पहली गेंद आने दिया बल्ले पे और जाने दिया फील्डर के पास। लक्ष्य बहुत बड़ा है 117 का। लक्ष्य है, बड़ा लक्ष्य है रेनी इंपेक्स के सामने, छोटा है। यस, क्या बात है, बड़ा लक्ष्य है, लेकिन कोई भी लक्ष्य बड़ा नहीं, जीता वही जो डरा नहीं। मेन गेट के सामने जो गाड़ी जिन्होंने पार्क किया है वो साइड में कर लें, क्योंकि मेन गेट खुल नहीं पा रहा है। आप महानुभावों से निवेदन है, जिसने भी मेन गेट के सामने अपनी गाड़ी को पार्क किया है वो अपनी गाड़ी को साइड में कर ले, क्योंकि बाकी गाड़ी वहां पर फंस गई है, जा नहीं पा रही है। शाम का समय अब हो चुका है, धूप हल्की हल्की। रेनी इंपेक्स की टीम को 117 का लक्ष्य, बड़ा लक्ष्य है, लेकिन शुरुआत सदी करनी होगी चिराग को, जस्टिन को, जस्टिन को और चिराग को एक अच्छी शुरुआत करनी पड़ेगी। छियालीस गेंद पे 116 रन की आवश्यकता, एक रन अभी बने हैं। अब जस्टिन सामना करने के लिए तैयार हो रहे हैं उर्विश तुमार की गेंद का। उर्विश तुमार दो गेंदों पे अभी एक रन मात्र खर्च किए हैं। टॉस किसने जीता, युगल ने, यानी कि श्रेया जेम्स से है ना, क्या लिया फील्डिंग। अच्छा, ये मुकाबला चल रहा है बैट और बल्ले के, बल्ले और गेंद के बीच में, क्योंकि उर्विश गजब की गेंदबाजी कर रहे हैं, अभी तक बिल्कुल बात करके रखा है। दो रन बने हैं, चार गेंदें शुरू की डाली गई हैं और बिल्कुल बात करके रखा है। फिलहाल अभी भी ये पहला ओवर है, कुछ नहीं कहा जा सकता। चिराग से बहुत सारी उम्मीदें हैं, जस्टिन से भी, दोनों एक एक पर बल्लेबाजी कर रहे हैं। दो गेंदों का सामना किए, यानी कि चार गेंद हो चुकी है। फिलहाल चिराग सामना करने के लिए तैयार। इस बार जोरदार अपील, अंपायर से प्रश्न पूछा गया, लेकिन उत्साह में ज्यादा विश्वास में कम।
333 नंबर की यानी कि 333 की जर्सी पहने हुए वहां पर चिराग उर्विश की गेंद का सामना करते हुए इस बार गेंद को खेला पॉइंट के क्षेत्र में, एक रन मिलता हुआ, एक रन से यहां पर अब ओवर समाप्त होता हुआ। एक ओवर की समाप्ति के बाद तीन बिना किसी छत के 42 गेंद पे 114 रन की आवश्यकता है यहां पर रेनी ओलंपिक्स की टीम को। नेक्स्ट मैच में टॉस जीतने के बाद श्रेया जेम्स ने एप्पल जेम्स ने ओके नेक्स्ट मैच में एप्पल जेम्स के कैप्टन ने टॉस जीता है गेंदबाजी करने का फैसला, लेकिन अब गेंदबाजी में पंकज धामिलिया लेफ्ट आर्म गेंदबाजी करते हैं। देखना है किस प्रकार से लेफ्ट हैंडेड बल्लेबाज चिराग के सामने वो गेंदबाजी करते हैं, चिराग कैसे सामना करते हैं। अब ग्राउंड के चारों तरफ का नजारा दिलचस्प हो जाएगा जब ट्रैक पर भी लोग रनिंग करेंगे, वॉकिंग करेंगे और ट्रैक पे कुछ छोटे छोटे बच्चे देखिए साइकिलिंग भी कर रहे हैं। बहुत कुछ दिलचस्प नजारा यहां पर देखने का मिलेगा और सबकी नजरें ग्राउंड के चारों तरफ होगी। जिस प्रकार जो एसएससी के बच्चे होते हैं दो फोर्स को पढ़ते हैं, सेंट्रीपिटल और सेंट्रीफ्यूगल, और सेंट्रीपिटल फोर्स की बात किया जाए तो बिल्कुल सेंटर की तरफ फोर्स कार्य करता है, वैसे ही सबकी निगाहें यहां पर ग्राउंड में ही होगी भले ग्राउंड के चारों तरफ वो टहरे वो टहले। 40 गेंद पे 113 रन की आवश्यकता है। इस ओवर की दो गेंदे, दो गेंद पे केवल एक रन आए। बहुत अच्छी गेंदबाजी करते हुए पंकज धामिलिया सामने अब है जस्टिन चकलासिया और एक स्लिप शॉर्ट थर्ड मैन पॉइंट शॉर्ट कवर शॉर्ट एक्स्ट्रा कवर और मिड ऑफ या ऑफ साइड में 38 सर्कल के अंदर ही फील्डर नजर आ रहा है। इस बार आप स्तंभ पर ये गेंद फ्रंट फुट पे गए थे, बल्लेबाज ऑन साइड में खेलने की कोशिश कर रहे थे। ऑन साइड में अगर आप देखें बैकवर्ड स्क्वायर लेग है, स्क्वायर लेग बिल्कुल डीप में है और डीप मिड विकेट है, मिड ऑन है ये फील्ड की जमावट और फायदा उठाने की कोशिश कर रहे हैं ये जो 30 यार्ड सर्कल के घेरे के अंदर फील्डर है उसका, लेकिन अभी तक कोई फायदा नहीं उठा पाए हैं बल्लेबाज, ना तो चिराग ना तो जस्टिन। कहने की देरी थी, इस बार गेंद को खेला मिड विकेट के क्षेत्र में, गेंद जाते हुए फील्डर उस ओर भागते हुए एक रन लिया। दूसरे रन की जो मंशा थी, जो इच्छा थी, जो आकांक्षा थी, जो मनोकामना थी, उसको निश्चित रूप से तब्दील करना पड़ा है। क्यों ना तब्दील करें, रेनी ओलंपिक्स की टीम को बहुत बड़ा लक्ष्य चेस करना है तो एक पार्टनरशिप की जरूरत है, लेकिन पार्टनरशिप के साथ साथ गेट डॉट नहीं होनी चाहिए क्योंकि बहुत बड़ा लक्ष्य है 117 का, 8 ओवरों का मुकाबला, 48 गेंद में 117 का लक्ष्य, 5 रन अभी तक बने हैं। दूसरा ओवर जारी है, शॉर्ट पिच पटकी हुई गेंद और इस गेंद को खेल दिया, गेंद बिल्कुल थर्ड मैन बाउंड्री के बाहर जाती हुई, 4 रन आता हुआ। नो प्लस 4 तो फ्री हिट है। अब फ्री हिट का कितना फायदा उठाएंगे ये बैट्समैन आने वाला वक्त बताएगा। फिलहाल चिराग 7 गेंद पे 7 रन बना करके खेल रहे हैं और 7 पे बनाए हैं 7, और इसी प्रकार से बल्लेबाजी करें और दे अपनी टीम का साथ तो निश्चित है इनकी टीम आगे पहुंचेगी। इस बार शॉर्ट पिच पटकी हुई गेंद, गेंद को खेल दिया, मोड़ा मिड विकेट के फील्डर स्क्वायर लेग के क्षेत्र में आते हुए जब तक गेंद को उठाया वापस किया, एक रन लेने का चांस, थ्रो इतना अच्छा नहीं लेकिन फायदा नहीं उठा पाएंगे बैट्समैन। पंकज धामिलिया इस ओवर में 5 गेंदे किए हैं, 8 रन खर्च किए हैं जिसमें नो बॉल भी थी, तो कुल मिलाकर के बहुत अच्छी गेंदबाजी पंकज धामिलिया की, लेकिन 1.5 ओवर के बाद 11/0। आरजे रजनीश के सौजन्य से ये लाइव टेलीकास्ट यूट्यूब पर आप देख रहे हैं। रजनीश तिवारी कितना टेक्निकल, उनका माइंड बहुत मजा आता है जब रहते हैं हम लोगों के साथ, लेकिन किसी किसी टूर्नामेंट में आप कह लीजिए कल थे वो हमारे साथ नहीं है आज, लेकिन आज उनकी जगह पर मजा आ रहा है, उनका साथ नहीं है फिर भी उसी काम को बखूबी अंजाम दे रहे हैं। कल चाहे जो था लेकिन आज हमारे साथ है माज। 36 गेंद पे 106 रन की आवश्यकता, दो ओवर की समाप्ति के बाद 11। और सत्यम डीजे का क्या कहना, सत्यम मिश्रा बहुत अच्छा साउंड एक बार ही सेट कर दिया, गजब की
सच में मैं बोल रहा हूं, माइक में नहीं, सच में जो आवाज सेट किया है ना, बहुत मजा आ रहा है। मनीष पंसरिया गेंदबाजी की जिम्मेदारी निभाने के लिए अब आ रहे हैं और सामने उनके बैट्समैन होंगे चिराग। छत्तीस गेंद पे 106 रन की आवश्यकता, दो ओवर की समाप्ति के बाद मात्र 11 रन बने हैं। 8 गेंद पे 8 रन बना करके चिराग, जस्टिन 5 गेंद पे 2 रन बना करके बल्लेबाजी कर रहे हैं। अब चिराग लेफ्टी बैट्समैन सामना करने के लिए तैयार है, उनके सामने मनीष पंसरिया गेंदबाजी की जिम्मेदारी निभाएंगे। अभी भी हवा तेज चल रही है, बेल्स डाउन हो जा रही है, धूल उड़ रही है, कृत्रिम चूर्ण जिसे कहते हैं, प्राकृतिक चूर्ण जिसे कहा जाता है। जिन कैप्टन का मैं नाम ले रहा हूं वो कैप्टन यहां पे आ जाए, जो मैच खेल रहे हो ग्राउंड के अंदर है उनको छोड़ करके बाकी सभी आ जाएंगे कैप्टन। अशोक पटना, पंकज देखो, लेकिन ये खेल रहे हैं शायद, वो नहीं आएंगे, लेकिन अशोक जी आ जाए, कांति वगासिया, धन जी, मंथन, अरुण मैच खेल रहे हैं, वो नहीं आएंगे, जनक जी यहाँ पे आ जाए, चिंतन और युगल, ये सभी कैप्टन जिनका मैच नहीं चल रहा हमारे कमेंट्री बॉक्स के सामने आ जाए। अशोक पाटना अगर बाहर गए हैं तो आप आ जाइए, कोई बात नहीं, विपुल भाई को भेज दीजिए। देखिए वहां पर भोगी थे और वो कह रहे थे कि हमारे कैप्टन अशोक जी नहीं है, पहले तो आ गए थे लेकिन हम लोगों ने कहा कि नहीं नहीं, अगर जिस टीम के कैप्टन नहीं है जो खिलाड़ी आएगा उसको पैसा जमा करना पड़ेगा, तो भोगी जी बोले मैं ओनर को भेजता हूं। विपुल भाई को भेजिए, यस 2.1 ओवर के बाद 12 है, इस बार अच्छा शॉट है लेकिन फील्डर बिल्कुल वाह डीप पे कड़े थे, अच्छा कैच वहां पर फील्डर ने लिया। फील्डर का नाम जर्सी नंबर कितना दिख रहा है, 10 से 11 मंथन है, थैंक यू, नाम जब आप बताते हैं तो मजा आता है, जैसा मजा जनक भाई की कमेंट्री में आया। 34 गेंद पे 105 रन की आवश्यकता, आफ्टर 2.2 ओवर स्कोर इज 12, लॉस ऑफ 1 विकेट, नेक्स्ट बैट्समैन इज लालू। कोई भी सब्जी हो जिसे यहां पर मुंबई की भाषा में कहा जाता है भाजी, कोई भी सब्जी भाजी मजा नहीं देती जब ना हो उसमें आलू, लेकिन रेनी इंपैक्ट्स की टीम तभी आगे बढ़ सकती है जब बल्ला यहां पर खूब बोले, बल्लेबाज है लालू। लालू से बहुत सारी उम्मीद और लालू ने कहा बिल्कुल स्कोर बड़ा नहीं है और आज उन्हें कर गुजरना पड़ेगा, अपनी टीम के लिए रन बनाने पड़ेंगे, लेकिन पंकज धामेलिया की ये टीम काफी खुश नजर आ रहे हैं। पंकज धामेलिया 116 रन 8 ओवर में बने, 117 का बहुत विशाल काय लक्ष्य रखा है और उस लक्ष्य का पीछा करते हुए टीम 2.2 ओवर के बाद रन ज्यादा नहीं बना पाई। हवा में गेंद टंगी जरूर है, फील्डर उस ओर आते हुए हवा का दबाव है, लालू फंस गए, कहीं ना कहीं हवा के विपरीत काफी ऊंचाई पर गेंद को खेल दिया था, किस्मत ने साथ नहीं दिया लालू का, मैं यही कहूंगा, शॉट अच्छा था। एक समय लग रहा था कि फंसे हुए हैं लेकिन गजब का यहां पे शॉट, 18 2.3 ओवर के बाद 33 गेंद पे 99 रन की आवश्यकता, यानी कि प्रत्येक गेंद पे 3 रन बनाना है, इस बार भी शॉट उसी हो रहे, लेकिन तुझे देख के दिल धड़कता है, और अब 19 रन बने हैं 2.5 ओवर का खेल हुआ है। लालू का ध्यान भटकाने के लिए क्या क्या नहीं किया जा रहा है यहां पे,
लेकिन लालू आज भटकने वाले नहीं है। ये शॉट भी अच्छा है लेकिन फील्डर उस ओर है। पंकज धामेलिया गजब का कैच, ये गलती करते नहीं पंकज। अच्छा कैच लेते हुए पंकज, न्यू बैट्समैन अरुण भाई। अरुण अब जा रहे हैं बल्लेबाजी करने के लिए, लेकिन पंकज धामेलिया ने एक शानदार सा कैच लिया और वापस किया बैट्समैन। चिराग बेवासा अब आ रहे हैं आउट होकर के। तीस गेंद में 98-98 रन की आवश्यकता है। तीन ओवर के समाप्ति के बाद 19-2 ये मुकाबला विठानी वर्जेस और रेनी इंपेक्स के बीच खेला जा रहा है। रेनी इंपेक्स ने टॉस जीतकर गेंदबाजी करने का फैसला किया और विठानी वर्जेस 116 रन बनाई, 117 का लक्ष्य दिया, बहुत बड़ा लक्ष्य। उस लक्ष्य का पीछा करते हुए टीम दो विकेट गंवा चुकी है रेनी इंपेक्स की, और अब तो तीन ओवर भी हो चुके हैं, पांच ओवर और आने शेष है, यानी कि 30 गेंद में 98 रन की आवश्यकता है। उर्वेश तुमर गेंदबाजी की जिम्मेदारी निभाते हुए इस बार इनसाइड आउट खेला गया, शॉर्ट गेंद जा रही है बिल्कुल डीप एक्स्ट्रा कवर के क्षेत्र में, फील्डर भागते हुए उस ओर, दो रन का चांस। धनजी मंथन और चिंतन, धनजी मंथन और चिंतन और अरुण, धनजी मंथन अरुण और चिंतन आप आ जाएं कमेटी में संपर्क करें। इस बार खेलने की कोशिश, गेंद कहां लगी ये देखने वाला, देखने वाली बात है। अंपायर से प्रश्न पूछा गया लेकिन सभी समझते हैं कि वहां पे नहीं लगी जहां से खतरा था बल्लेबाज को। 21-2 3.2 ओवर के बाद 28 गेंद पे 96 रन की आवश्यकता रेनी इंपेक्स की टीम को। आज रेनी इंपेक्स की टीम को अगर ये रन बनाना है तो फिर खेलना पड़ेगा लालू को। 21-21 चौथा ओवर जारी है, तीन गेंद हो चुकी है। ये भी गेंद अच्छी है लेकिन ज्यादा रन यहां पे भी नहीं मिलेगा। बहुत ज्यादा कोशिश हो रही है लेकिन उस कोशिश पे मोहर नहीं लग पा रही है बल्लेबाज की। यह बाउंड्री की कह लीजिए, यह गेंद अच्छी थी, छुपा के लाए बिल्कुल गेंदबाजी करते हुए, लिकेट थी। 25 गेंद पे 96 रन की आवश्यकता है, 96 की 7 गेंद पे 9 रन बना करके लालू संघर्ष कर रहे हैं। एक सिक्स लालू ने लगाया है लेकिन बड़ा शॉट अब नहीं आ रहा है। इस बार भी फ्रंट फुट पे आए थे, कूदे थे लेकिन गेंदबाज बहुत चतुर है उर्विश। इस ओवर से मात्र 2 रन आए और 24 गेंद पे 96 रन की आवश्यकता, 4 ओवर की समाप्ति के बाद 21-2 4 ओवर की समाप्ति के बाद रेनी इंपेक्स 21-2 रिंग्स वाली मैदान में गई है लेकिन जल्दी से ये ब्रेक को थोड़ा संक्षिप्त किया जाए। दिनकर जी ने पहले ही कहा है कि समय आपको ध्यान देना पड़ेगा क्योंकि समय नहीं है अपने पास, ऑलरेडी हम लोग शेड्यूल से 2-3 घंटे लेट हैं। इतना लेट का मतलब तो फिर बहुत दिक्कत होती है, इतना लंबा इंतजार करने के बाद फिर इंतजार का मजा खत्म हो जाता है। अब देखने वाली बात है कि यहां से पांचवें ओवर की गेंदबाजी किसको सौंपी जाती है, बॉलिंग की जिम्मेदारी मनीष पंसरिया। मनीष पंसरिया इस समय गेंदबाजी के लिए आ रहे हैं और मनीष पंसरिया के सामने लेफ्टी बैट्समैन तैयार है, नाम इनका अरुण। अरुण ये ग्राउंड शॉट बिल्कुल कवर्स के क्षेत्र में आता हुआ, अच्छी कवर ड्राइव गेंद सीमा रखा मार जाती हुई 4 रन के लिए, बेहतरीन टाइमिंग, अच्छा फुटवर्क, हैंड आई कोऑर्डिनेशन लाजवाब और गेंद सीमा रेखा के बाहर 4 रन के लिए। इसी की जरूरत है, अगर हवा में बहुत बड़ा शॉट नहीं लगा पा रहे हैं आप तो ग्राउंड शॉट खेलें, कोई जरूरी नहीं है कि फ्लाइट से ही यात्रा करें, समय कम लगता जरूर है फ्लाइट की यात्रा में लेकिन खतरे भी ज्यादा होते हैं, पैसा भी ज्यादा लगता है, इसलिए ट्रेन से यात्रा सबसे सुरक्षित यात्रा, और हर स्टेशन का भी आप मजा लीजिए।
कि किस कहां नासिक में क्या मिलता है, कहां अंगूर मिलता है, कहां भुसावल में केला मिलता है, कहां का वड़ा पाव है फेमस है। अच्छा, फ्लाइट से यात्रा करेंगे तो बीच में कोई स्टेशन नहीं मिलता और बीच में आपको कुछ नहीं मिलता, जो मिलेगा उसे फ्लाइट में मिलेगा। सुनाई थोड़ा सा कम देगा, दिखाई ज्यादा देता है। बेल्स एक बार फिर से डाउन हुआ है वहां पे, अंपायर उसको अब सही करते हुए। ऐसा लग रहा है कि हवा का झोंका कहीं से भेजा जा रहा है। 4.1 ओवर के बाद 26/2, इतना दोपहर में भी हवा नहीं चली जितनी हवा अब चल रही है। 23 गेंद पे 91 रन की आवश्यकता है। सामने है अरुण, इस बार भी अरुण ने कट किया पॉइंट के क्षेत्र में, गेंद आते हुए वहां पर अंपायर भी थे। आहा, हम किसी से कम नहीं, गेंद बाउंड्री के बाहर जाए तो कोई गम नहीं, कोशिश जारी है लेकिन उस पर बल्लेबाज भारी है। 22 गेंद पे 87 रन की आवश्यकता, 4.2 ओवर में मात्र 30 रन बने हैं। अरुण 2 गेंद पे 8 रन बना करके बल्लेबाजी कर रहे हैं, थोड़ी सी खलबली मची है। फील्डर को वहां पर बताते हुए समझाते हुए, इस बार ये गेंद और फाइनल के क्षेत्र में जाती हुई, सिंगल यहां पर मिल जाएगा। मनीष पंसरिया की ओवर में 9 रन आ चुके हैं, 2 बाउंड्री और 1 सिंगल यहां पे आता हुआ। भले ये लेग बाई का है, टीम के खाते में तो जुड़ेगा। 31 4.3 ओवर के बाद इसमें रेनी पेक्स और बहुत अच्छी स्थिति में है विठानी वारियर्स, जो लक्ष्य रखी 117 का उसके नजदीक अभी तक टीम नहीं पहुंच पाई है। 21 गेंद में 46 रन की आवश्यकता है। रेनी इंपेक्स के बल्लेबाज लालू ने गेंद को खेला, जिस ओर गेंद गई थी उधर देखिए, कोई तो है जो बैठा है और बिल्कुल आराम से बैठा है, कह रहा है शाम का समय हमारा ही था। ये बात अलग है कि हम अकेले आए हैं, नहीं तो हमारे पूरे परिवार के साथ ही आते हैं उधर। चार दशमलव 5 ओवर के बाद स्कोर 33, 19 गेंद पे 84 रन की आवश्यकता है। लालू 9 गेंद पे 10 रन बना करके बल्लेबाजी करते हुए, और लालू ने अब सिंगल लेना शुरू कर दिया है। अब 18 गेंद पे 83 रन की आवश्यकता। 5 ओवर की समाप्ति के बाद 34/2 रन इंपेक्स, लक्ष्य 117 का उनके सामने रखा है विठानी वारियर्स ने, और 18 गेंद पे 83 रन की आवश्यकता है इसमें रेनी इंपेक्स की टीम को। 18 गेंद में 83 रन की आवश्यकता, 5 ओवर की समाप्ति के बाद 34/2। पंकज धामिलिया गेंदबाजी की जिम्मेदारी संभालने के लिए इस समय आ रहे हैं। जो उम्र है मिथिल की वो उस उम्र में होता है, आप कहीं और देखते हैं। इस बार क्या खूबसूरत ये शॉट है, फील्डर है ड्यूअल माइंड वे, वहां पर गेंद रखा बाहर जाते हुए 4 रन के लिए। थोड़ा सा बैक फुट पे जाकर के गेंद को खेला, वाइड इस लॉन्ग ऑन के क्षेत्र में फील्डर मौजूद थे। पहले सोचे कैच के लिए जाऊं, लास्ट मोमेंट पे अपना इरादा बदला कि बाउंड्री बचाऊं, ना कैच मिला ना वहां पे बाउंड्री बचा पाए। फील्डर थे वहां पर मनीष, काफी अच्छे फील्डर है, और फील्ड में अब तब्दीली उनसे लंबे कद काटी के, उनकी लंबाई लगभग 5 फीट 2 इंच है, अब 5 फीट 9 इंच के फील्डर को वहां पर लाया गया है कि वो जो 7 इंच का फासला था उसको कैसे कम किया जाए। लेफ्ट आर्म ओवर द विकेट, अच्छी गेंदबाजी करते हुए इस बार इनसाइड आउट खेलने की कोशिश थी, ओवर द कवर खेलने की कोशिश थी। गेंद इस बार पॉइंट के क्षेत्र में टिप्पा खाई, बैकवर्ड पॉइंट के क्षेत्र में जा रही है, फील्डर वहां पे दौड़ते हुए 5.2 ओवर के बाद 40/2, 16 गेंद पे 77 रन की आवश्यकता, 16 बॉल्स 77 रन। पंकज भाई टाइम का बहुत ध्यान दिया जाए, और कमेटी की तरफ से बिल्कुल यही है कि आप समय का ध्यान दें, सभी लोग समय का ध्यान दें। इस बार देखें फुलर लेंथ की गेंद थी, गेंद को खेला, लॉन्ग ऑफ के क्षेत्र में गेंद आती हुई, फील्डर ढूंढ रहे हैं, जिसको ढूंढा गली गली वो आपके पीछे मिली, ढूंढ रहे थे कहां गई, वो तो छुप रही थी,
लंबे लंबे हाथ है, डीके इनका नाम है, प्यार से इन्हें डमरू कहते हैं, जो भोले बाबा के हाथों में सुशोभित होता है। क्या बढ़िया गाना बज रहा है, क्या क्या युवा, क्या बच्चे, क्या बुजुर्ग, सभी लोग मस्ती में डूबते हुए। इस बार गेंद को खेला वाइडिस, विडॉन के क्षेत्र में फील्डर मौजूद है, थ्रो अच्छा नहीं था और थ्रो कितना रन देके जाएगा ओवर थ्रो के रूप में। वाह, सारे लोग आ रहे हैं गेंद की लाइन में आ रहे हैं और जैसे लग रहा है कि रबड़ी मुंह में डाल रहे हैं, थोड़ी सी गर्म रबड़ी जैसे होठों पे लगी तुरंत चमचा भी गिर गया, रबड़ी भी गिर गई, देखते रह गए, मुंह पे छाले भी आ गए। क्या गजब की फील्डिंग, गाना बहुत शानदार बज रहा है, बहुत लाजवाब गाना बज रहा है और सभी लोग अपने कॉलेज के दिनों को याद कर रहे हैं। इस बार पेस वेरिएशन, धीमी गति की गेंद, फंसा के रखा इस समय लालू को। 5.5 ओवर के बाद 44, 13 गेंद पे 73 रन की आवश्यकता है। पंकज धामेलिया 1.5 ओवर में 18 रन खर्च किए हैं। वो जो ब्लूटूथ वाले बाबू है ना, गजब का गाना बजा रहे हैं और कह रहे हैं हम किसी को परेशान नहीं करेंगे, किसी को दिक्कत नहीं। लेकिन इस बार हवा में खेला गया शॉट, बिल्कुल डीप, मिड विकेट के फील्डर स्क्वायर लेग के क्षेत्र में आते हुए अच्छा कैच लेते हुए फील्डर है मनीष पंसेरिया। ओवर समाप्त होता हुआ बैट्समैन जल्दी मैदान में जाए, बैट्समैन दौड़ के मैदान में जाए भाई। हमारे इस SBPL में बहुत सारी व्यवस्था की गई है, अगर डीजे की आवाज से किसी को परेशानी हो रही है तो ब्लूटूथ मंगा दिया गया है, उतनी आवाज जितने से हम सभी लोग हंसते मुस्कुराते रहें हम सुने, किसी को और सुनने की जरूरत नहीं है। ब्लूटूथ बज कहां से रहा है, जो बजा रहा है वो जरा हाथ उठाए भाई, आप ही बजा रहे हैं सर, क्या बात है, आपके हाथ में तो बल्ला है सर, ब्लूटूथ नहीं है, बल्ले में कुछ लगा है, चलिए आपकी बल्ले बल्ले हो। जल्द से जल्द ये ओवर की गेंदबाजी शुरू किया जाए, जयराम आ रहे हैं गेंदबाजी करने के लिए। यस, काफी सीनियर खिलाड़ी, श्रेष्ठ खिलाड़ी इस टीम के। नेक्स्ट मैच के लिए एप्पल जेम्स और श्रेया जेम्स की टीम बिल्कुल रेडी रहेगी, एप्पल जेम्स के फील्डर बिल्कुल रेडी रहेंगे, श्रेया जेम्स के बैट्समैन रेडी रहेंगे। जयराम काका आए हैं गेंदबाजी करने के लिए, काका जल्दी डालिए गेंदबाजी वाला डाका। राइट आर्म राउंड द विकेट गेंदबाजी करते हुए फुल टॉस गेंद और काका की गेंद पे बल्लेबाज ने डाला है डाका। यहां पे 6 रन आता हुआ अरुण बल्लेबाजी की जिम्मेदारी निभाते हुए इस बार भी शॉट खेला ये फील्डर। हाँ, इसीलिए तो 5 फीट 9 इंच वाले फील्डर को लाया गया था यहाँ पे, इस बार लंबाई का फायदा उठाते हुए रन संख्या पहुंच चुकी है इस समय। बावन रन बन चुके हैं। रन बन चुके हैं। मुकुंद इस समय सामना करने के लिए तैयार है और समय का ध्यान दें आप सभी लोग, देखिए बार बार यही रिक्वेस्ट है आपसे जयराम भाई जल्दी जल्दी, लेकिन बैट्समैन भी तो रेडी होने चाहिए। यस, गेंद बल्ले पे नहीं आई, थोड़ी सी रुक करके आई और उतनी उछाल पे भी नहीं थी जितना एक्सपेक्ट कर रहे थे बल्लेबाज मुकुंद। फिलहाल स्कोर 54, 9 गेंद में 63 रन की आवश्यकता, 9 गेंद 63 रन की आवश्यकता, बहुत मुश्किल। हेलो, हवे पछीनो बधा मुकाबला 7 ओवर ना रहेशे भाई,
બધાને નોંધ લેવી, બધી લીગ મેચ 7 ઓવરની રહેશે સેમીફાઇનલ સુધી કાલે પણ. પછી કઈ ફેરફાર છે તો કમિટી કરશે, પણ અત્યારે 7 ઓવર. અને બીજો એક મહત્વનો નિર્ણય, 30 મિનિટની અંદર આ મેચ પતાવવાની રહેશે. અમ્પાયર અહીંથી ટાઈમ શરૂ લેશે, 30 મિનિટની અંદર ઇનિંગ પછી નહીં તો 5 રનની પેનલ્ટી. અને જો ફિલ્ડિંગ ટીમ ટાઈમ લગાડશે તો એને પાંચમો ખેલાડી છેલ્લી ઓવરમાં અંદર રાખવો પડશે, એટલે 4 જ બાઉન્ડ સર્કલની બહાર રહેશે. એક પ્લેયર એ નહીં રાખી શકે, 5ની બદલે 4 જ રાખી શકશે. એટલે આની નોંધ લેવી, 7 જ ઓવરની મેચ રહેશે ભાઈ. અને ખબર ન પડે તો પૂછી લેજો, પછી કહેતા નહીં મને ખબર નથી. બહુત હી બહેતરીન શોટ યહાં પર મુકુંદ કે દ્વારા 6 રનો કે લિયે. બોલ આપજો ભાઈ. અને બોલર બે બોલર બે બે ઓવર અને એક એક 5 બોલરનો યુઝ કરવાનો સમજી જાઓ. 30 જ મિનિટના પતાવવાની રહેશે, 31 મિનિટ થશે એટલે 5 રનની પેનલ્ટીમાં કોઈનું નહીં હાલે. જયરામભાઈ મુકુંદ બહુત હી અચ્છી બલ્લેબાજી કરતે હુએ યહાં પર એક બહેતરીન શોટ લગાયા જયરામ કાકા. ઓર જયરામ કાકા બહુત હી અચ્છે બલ્લે બોલર હૈ. થોડી ઉતાવળ રાખો, મેચ તમે તોય જીતી ગયા છો. ઓવર પૂરી, 7 ઓવર પૂરી, રન કેટલા થયા ભાઈ? 61. 7 ઓવર 61 ભાઈ, જીતવા માટે 170 રન જોવે છે, એટલે 39 ને હોળ 55 રન જોવે ભાઈ એક ઓવરમાં. હાલો ભાઈ ફટાફટ બોલર આવે, ઘડીકમાં પતાવી દેવો. યુગ આવે હે નહીં બોલર. ફરીથી એકવાર કહીશ, હવે પછીના બધા મુકાબલા 7 ઓવરના રહેશે. 7 ઓવર ટાઈમ લિમિટ છે 30 મિનિટ. 30 મિનિટને 31 મિનિટ થશે તો એમને 5 રનની પેનલ્ટી મળશે. અને પેનલ્ટી ખાલી કહેવાની નથી. ઓર યહાં પર અરુણને ખેલ દિયા હૈ ગેંદ, બહુત હી અચ્છા શોટ લેકિન અંદર, અચ્છા કેચ યહાં પર ફિલ્ડર કે દ્વારા. સેમીફાઇનલ સુધી બધી મેચ 7 ઓવરની. આજની છેલ્લી મેચ ન થાય તો કાલે સવારે પહેલી રમવાની રહેશે. 99% નહીં થાય એવું લાગે છે, પણ અહીંયા ને વાટે રહેવાનું એમ કહે છે કમિટી. કોક મેચ જલ્દી થઈ જાય તો શાંતિ છે, બાકી 99% દેખાતી નથી અત્યારે ટાઈમ પ્રમાણે. અબ સ્ટાઇક પે હૈ વિરેન, અગલી ગેંદ ઓર વિરેન ને ખેલ દિયા હૈ પોઈન્ટ કી ઓર. ધક્કા માર કે વહાં પર ખેલાડી દોડ રહે હૈ, દેખતે હૈ ક્યાં હોતા હૈ. ઓર પેરો સે ગેંદ સીમા રખા કે બહાર ભેજ દી 4 રનો કે લિયે. 4 રનો કે સાથ આની પછીનો ટોસ થઈ ગયો ભાઈ. શું છે એમાં વહીવટ? એપલે પહેલા ટોસ જીતીને બોલિંગ લીધી. એપલ ને યહાં પર ટોસ જીત કર પહેલે બોલિંગ કરને કા ફેસલા કિયા હૈ. ઓર ક્લીન બોલ્ડ. હાલો ભાઈ નવા બેટ્સમેન તુષાર ધોળા ખટકો રાખે. જેમ બોટાદ થી ટ્રેન ઉપડે ને ધોળા આવીને ઉભી રહે ને માલગાડી એમ ભાઈ. ઓર આગે કા કોમેન્ટ્રી કા હાલ સુનાયેંગે હમારે મિશ્રાજી. બંને ટીમ આના પછી એપલ અને શ્રેયાના હું વિનંતી કરીશ કે જલ્દ સે જલ્દ એપલ અપની ફિલ્ડ સજા દે. ધનજીભાઈ જો કે ખુદ સપોર્ટર હે અમારે, ધનજીભાઈ ધરતી પર પગ મૂકે તો ધરતીમાં 2-3 ફૂટ ખાડો પાડ દે એના વજનથી. તુષાર ગોયની ની બેટ્સમેન ઓર સમાપ્ત નહીં હો રહી નતીજા હમ લોગ બિલકુલ પીછે ચલ રહે હૈ. 7 ઓવર કા મેચ હોગા નેક્સ્ટ મેચ. અબ જો ભી મેચ યહાં પર ખેલે જાયેંગે આજ કે દિન કે વો 7 ઓવરો કે 30 મિનિટ મેં આપકો ઇનિંગ સમાપ્ત કરની હૈ.
टाइमर सेट किया जाएगा और जैसे ही आप लेट करेंगे फिर आपके पनिशमेंट मिलेगा। और आप एंड को छोर को एंड को सेलेक्ट करेंगे, जिस ओवर से आप जिस साइड से आप सेलेक्ट करेंगे उस साइड से आपको चार ओवर खेलने पड़ेंगे और बाकी तीन ओवर दूसरे साइड से दूसरे छोर से दूसरे एंड से खेलने पड़ेंगे। ये जो नियम है आप तक पहुंचा दिए गए हैं लेकिन हम चाहते हैं कि आप जल्दी जल्दी खेलें। लेकिन इस बार डीप फाइन लेग के क्षेत्र में गेंद को खेला बल्लेबाज ने, सीमा रेखा के बाहर जाती हुई गेंद चार रन के लिए।